भद्रक रे बात्या वर्तमान चली जाइछि सत किंतु भद्रक रे विभिन्न स्थान रे घर भांगी गछ भी उपुड़ी पड़ी विभिन्न जगार उपुड़ी पड़ी विद्युत खुंट भद्रक रे एबे भी तुहाकु तुहा वर्षा लगी रही फल तलिया अंचल गुड़िक पानी जमी रही आउ लोक मैंने नाही नथिबा असुविधार सम्मुखीन होउछंती अनेकंक घरे पानी पशिछि वर्तमान सुधा चांदबाली रे सर्वाधिक वर्षा होइतिबा पानीपाग विभाग पक्षरु सूचना दिया जाइछि एवं एबे भी भद्रक रे विभिन्न स्थान रे प्रबलरु अति प्रबल वर्षा हेउतिबा मध्य सूचना रहुछि। आप विजुआल देखिपुं वर्षा पवन में व्यापक क्षयक्षति होता चित्र सामना को आसी धामरा रे बात्यार विशेष प्रभाव पड़ता बेले भद्रक रे वर्तमान भी स्थिति कौन रही आम नजर रखीचु 3 दिन पर आज भद्रक रे विभिन्न स्थान में अवपात प्रभाव में तुहाकु तुहा वर्षा जारी रही बात्या दाना वर्तमान दुर्बल हो अवपात रे परिणत हो सारी यार प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा जारी रही बेले भद्रक जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा जारी रही धामरारे बात्यार विशेष प्रभाव पड़ता देखा मिलूँ विभिन्न स्थान में चाल छपर घर भांगी पड़ता बेले कैमेरा लेंस रे जहाँ कैद होती आम प्रतिनिधि जितेबाला खबर अनुसंधान बा खबर अनुसंधान करने ग्राउंड में जितेबाला घूरी बुलूले से चित्र कैमेरा कैद होती रास्ता उपरे बड़ बड़ गछगुड़िक सब शोई पड़ा देखा मिलूँ केउठी विद्युत खुंट रास्ता उपरे पड़ी तो आउ केउठी बड़ बड़ गछगुड़िक रास्ता उपरे उपुड़ी पड़ा देखा मिलूँ विशेष करिकी भद्रक एवं भद्रक समुद्र उपकूलवर्ती अंचलगुड़िक धामरा आखपाख अंचलगुड़िक विशेष मात्रा क्षयक्षति होती व्यापक मात्रा पाखापाखि 1 लाख हेक्टर अधिक चाष जमी क्षतिग्रस्त होती आउ गोटे पटे जदि आम देखा अनेक लोक जो मैंने विशेषकर कच्चा घरे बसवास करुले से घर क्षतिग्रस्त होता सूचना रही एवं अधिकांश लोकंकर घर उपरे कच्चा घर उपरे चाल छपर घर उपरे गछ डाल भांगी पड़ा और गछ उपुड़ी पड़ा जो क्षतिग्रस्त होता चित्र सामना को आसूची विभिन्न जगह केउठी विद्युत खुंट उपुड़ी पड़ी तो आउ केउठी राजरास्ता उपरे बड़ बड़ गछ सब उपुड़ी पड़ा चित्र सामना को आसूची।